करते थे थोड़े बहुत। उनको बताया नहीं आप किनकी बेटी हैं उनकी? अगर ये इंडिया में पढ़ती ना श्रद्धा, किसी की हिम्मत ना होती श्रद्धा को तंग करने की, क्योंकि लड़कों को पता होता है कि अगर हम श्रद्धा के पीछे गए तो शक्ति सर हमारी माँ के पीछे पड़ जाएगी। शायरी का शौक तो आप भी रखती होंगी, कुछ सुनाइए एक शेर हो जाए। मैं नहीं रखती उधर। वो तो स्पोर्ट्स से हैं, वो क्यों सुनाएंगी शेर शायरी का शौक? तो स्पोर्ट्स में तो सर भी है, लेकिन रखते हैं ना शौक। हाँ तो उनकी मर्जी। तो उनकी मर्जी तो इनका मिर्जा। अब आप देखो, एक लड़का मुझसे कह रहा है बरकत भाई 4 दिन की जिंदगी है, उसमें भी लड़कियां कह देती है नहीं आज नहीं। कहती हूँ सलमान, शादी वादी छोड़ो, बच्चे पैदा कर लो। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। क्या बोली थी, फिर से बोल। मैंने बोला शादी वादी छोड़ दिया। बच्चे